आज हमारे पास में एक CRT टीवी है। इसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम है। इसका देखो रास्टर आ रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। इसके अंदर एक प्रॉब्लम बनी है। इसी को मैंने पूरा चेकआउट किया है। इसी के लिए मैं देखो साइड में ये स्पीकर भी लगाया कि स्पीकर तो ख़राब नहीं है। इसके लिए अलग से स्पीकर लगा के भी देखा। साथ में ऑडियो इनपुट तो हो रहा है क्योंकि हल्की आवाज़ आ रही है, मतलब इनपुट हो रहा है, लेकिन इसके अंदर समस्या कहाँ है वो आपको चेक करना पड़ेगा, तभी आपको कंफर्म पता लगेगा। इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको पता लगेगा। तो आप एक बार पूरा वीडियो देख लें ताकि आपको सही से जानकारी मिले।